नोमी का रोजा तारीख नंबर 2700 नयानत से हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है और ये हमारे रोजे को भी दाम नोमी तुम तो होमवर्क क्यों नहीं कर रहे कब से कार्टून देख रहे हो नोमी मामा बस थोड़ी देर और मामा नहीं बेटे फौरन उठो और होमवर्क करो फिर इफ्तार का वक्त होने वाला है इससे पहले अपना काम निपटा लो मगर नोमी टीवी के आगे से ना उठा इफ्तारी के बाद मामा नोमी का बैग उठा लाए और नोमी से कहने लगी बेटे अब जल्दी से मुझे डायरी दिखाओ मैं देख रही हूँ गलत बात है नोमी ने जल्दी से बैग खोला और डायरी मामा के हाथ में पकड़ा दी मामा ये देखकर रह दिन से बच्चे को कोई होमवर्क ही नहीं मिला उन्होंने नोमी से पूछा तो वो कहने लगा मामा सर बहुत थके होते हैं वो थोड़ा सा पढ़ाते हैं और फिर कहते हैं कि किताब खोलो और बैठ कर खुद मामा ओ अच्छा और तुम लोग खोल कर आगे रखते हो और सारा वक्त बातें करते रहते हो ऐसे ही है ना नोमी ने खसियानी हंसी हंसते और मुंह नीचे करते हुए कहा मामा जी सर का रोजा होता है ऊपर से इतनी गर्मी भी वो कहते हो सर दर्द हो रहा है तो आप ही बताइए कि फिर वो हमें कैसे पढ़ाए ओके ठीक है चलिए आप अपनी किताब निकालें मैं आपको पढ़ाती हूँ मामा ने नोमी को सारी किताबों का थोड़ा थोड़ा सबक याद करवा दिया राजा वो अपनी जिम्मेदारियों से फारक हुई तो उन्होंने नोमी के अब्बा को सारी सूरत हाल बताई तो वो भी परेशान हुए कि रोजा रखकर ऐसे कैसे किया जा सकता है बच्चों के इम्तहान भी सर पे हैं बहरहाल उन्होंने नोमी की मामा को तसली देते हुए कहा कि वो परेशान ना हो मैं सुबह ही इसका हल करता हूँ अगले दिन माह रमजान का अकीदतों भरा जुमे का दिन था सब लोग नमाज जुमा के लिए मस्जिद में जुम्म थे इमाम साहेब खुतबे के लिए खड़े हुए तो कहने लगे सुनो मेरे दोस्तों मेरे भाइयों रोजा सारा दिन भूख प्यास काटने का नाम नहीं रोजा एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और जिस पर रोजा फर्ज है वो ही रखे जो बीमार है कमजोर है वो दीन में मौजूद सहूलत से फ़ायदा उठाए और रोजे का मतलब ये भी नहीं कि हम रोजा तो रखें मगर जिन कामों की जिम्मेदारी हमने ली है और उसके बदले हम उजरत भी लेते हैं मगर हम रोजा रखकर वो जिम्मेदारी अदा ना करें और उजरत लेते रहें तो ये खयानत है खयानत से हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु सल्ला वसल्लम ने मना फरमाया है और ये हमारे रोजे को भी दागदार करती है नोमी भी अपने बाबा के साथ नमाजियों की पहली सफ़े बैठा था इमाम साहब ने उसकी तरफ देखते हुए कहा अगर आप तालब इलम हैं और किताब आगे रखकर आप मोबाइल पे गेम्स खेलते हैं या महज वक्त गुजारते हैं दयानत से पढ़ते नहीं तो ये धोखा है जो आप अपने आप को और फिर अपने वाले को भी देते हैं ये बदानती भी है और रोज़ा धोखा और बदानती जैसे आमाल से ख़राब हो जाता है अल्लाह पाक हमारे ऐसे रोजे से खुश नहीं होते बल्कि हमें ऐसी आदात से रोकने के लिए ही रोज़ा फ़र्ज़ किया गया था सुनो दोस्तों रोज़ा ज़रूर रखो हरू इफ्तारी में अच्छी मगर सादा गजा खाओ और जो आपकी जिम्मेदारियां हैं उन्हें बेखूबी निभाओ और अगर नहीं निभा सकते तो बाकायदा तरीके से बताकर छिटी ले लो मगर रोजे की आड़ लेकर किसी दूसरे का नुकसान मत करो नौमी को एहसास हो रहा था कि जब टीचर क्लास में सो जाता है और तालब इम फजूल बातों में लग जाते हैं तो हम ये रोजे में कितनी बड़ी बदियांती करते हैं अगले दिन नौमी को बहुत खुशगवार हैरत हुई कि उनकी टीचर क्लास में बहुत हशाश बशाश रहे थे उन्होंने सारे पीरियड्स बड़ी दिल जमई से समझाए और बच्चों ने भी खूब जोश व खरोश से पढ़ा नौमी को भी अब रोजे का असल समझ आ गया था और उसने रोजे में हर काम को दयानतदारी से करना शुरू कर दिया था